दोस्तों, अक्सर फिल्मों में हम देखते आ रहे हैं कि सांप इंसान का रूप ले लेता है और भी बहुत कुछ होता रहता है फिल्मों में। लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि बहुत से जानवर जल्जलों की पेशन गोई करने के काबिल होते हैं, कामयाबी की मुख्तलिफ सतहों पर। उसके बावजूद सांप सबसे ज्यादा काबिले एतमाद हैं, जो 75 मील 121 किलोमीटर दूर से जल्जलों को महसूस करते हैं। वो जल्जले के वाक़े होने से 5 दिन पहले भी महसूस कर सकते हैं। जब सांपों को जल्जले का एहसास होता है तो वो अक्सर अपने घोंसले छोड़ देते हैं, चाहे दर्जा हरारत बहुत ज्यादा ठंडा हो। और आपके यहाँ दर्जा हरारत भले कितना भी हो, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना।